हेलो गाइज, वेलकम बैक माय चैनल। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आईफोन के चार्जर की। ये जो चार्जर है 20 वोट का चार्जर है। और गाइज इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कैसा चार्जर है। इसके अलावा गाइज ये मैंने दुबई में परचेज़ किया है, तो 55 दिरहम का परचेज़ किया है। इंडिया का जो अमाउंट है वो आप अपने हिसाब से इंडिया का जो रेट चल रहा है वो कन्वर्ट कर लेना। और गाइज यहाँ पे आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जो चार्जर का स्विचिंग जो सिस्टम है वो थोड़ा इंडिया से अलग है, इंडिया में अलग होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा चार्जर है, ओरिजिनल चार्जर है गाइज। तो गाइज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना इंडिया का कितना अमाउंट बनता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना।